तो कफ के ड्रग्स को याद रखने के लिए क्रेजी सा ट्रिक मिला है, चलो सिर्फ तुम्हें 30 सेकंड में समझाता हूँ। तो इसकी ट्रिक है एडम्स एपॉन। ए मीन्स एंटीटसिव्स, जिसमें आते हैं एंटीहिस्टामिन्स, ओपियोइड्स एंड नॉन ओपियोइड्स। डी मीन्स डिमल्सेंट्स, जिसमें आते हैं सिरप, लॉजेंजर्स एंड ग्लिसरीन। ए मीन्स एडजुवेंट एंटीटसिव, जिसमें आते हैं साल्ब्यूटामोल एंड टर्ब्यूटालिन। एम मीन्स म्यूकोलिटिक, जिसमें आते हैं ब्रोमहेक्सिन एंड एसिटाइलसिस्टीन। ट्रेस मीन्स सिक्रेशन इनहांसर्स। तो बस कमेंट कर दीजिए ट्रिक और ये पीडीएफ मैं आपको आपके डीएम में भेज दूंगा। डेली ऐसे ही और सिंपल ट्रिक्स के लिए मुझे फॉलो कर लो। तब तक के लिए थैंक यू।